है। हाँ जी। ब्याने में अभी 10 से 12 दिन बाकी है जी इसी के भी। ठीक है जी। हाँ जी 10 से 12 दिन अभी बाकी है जी। हाँ जी, ब्याने में। बहुत ही शानदार गाय है बाटी जी। सही है जी। मिल्क दे देगी बाटी जी, आराम से 30 लीटर की गारंटी दे देंगे जी अपने। 30 लीटर की गारंटी दे दोगे जी? हाँ ठीक है जी। तो जी बहुत ज्यादा मिल्क बता रही है जिस गाय में, तो आप तो बाटी जी अभी दिन 10-12 ले रही है ना। 10-12 दिन ले रही है जी। हाँ कोई भी भाई ब्याने के बाद भी लेके जा सकता है जी। अच्छा जी। ब्याने के बाद लेके जा सकता है, टोकन मनी डाल सकता है भाई ठीक है जी। 5000 रुपए, 30 ठीक है लीटर जी। की मिल्किंग करवा के दे देंगे। तो जी ब्रीड कौन सा मानते हो जी? ब्रीड जी